Good morning, students. Yesterday we have learnt about the meaning of habitat and adaptation. हमने habitat और adaptation का meaning पढ़ा था और हमने पढ़ा था कि animals को उनकी habitat के according हमने 5 parts में divide किया था. Terrestrial animals, aquatic animals, amphibians, arboreal animals and aerial animals. हम इन सबको one by one पढ़ेंगे. आज मैंने आपको सिर्फ टेरेस्ट्रियल एनिमल्स के बारे में बताना है. लेट्स स्टार्ट एंड ओपन योर बुक्स एट पेज नंबर 25. अडेप्टेशन इन टेरेस्ट्रियल और लैंड एनिमल्स. टेरेस्ट्रियल और लैंड एनिमल्स क्या होते हैं? एनिमल्स दैट लिव ऑन अर्थ आर कॉल्ड टेरेस्ट्रियल एनिमल. जो जानवर जमीन पर रहते हैं, धरती के ऊपर रहते हैं, उनको हम टेरेस्ट्रियल एनिमल्स कहते हैं. हॉर्स, डियर, ज़ेब्रा, लायन, टाइगर, कैमल, स्नेक एंड पोलर बियर आर एग्जांपल्स ऑफ टेरेस्ट्रियल एनिमल्स. टेरेस्ट्रियल एनिमल्स में क्या ऐसे स्पेशल फीचर्स होते हैं जो वो अपने आप को उन एरियाज में अडाप्ट कर लेते हैं. लेट्स सी. टेरेस्ट्रियल एनिमल्स ब्रीथ थ्रू देयर लंग्स. जो टेरेस्ट्रियल एनिमल्स हैं वो किसके थ्रू सांस लेते हैं? लंग्स के थ्रू. दे हैव वेल डेवलप्ड सेंस ऑर्गन्स फॉर हियरिंग एंड स्मेलिंग. उनके वेल डेवलप्ड सेंस ऑर्गन्स होते हैं सुनने के लिए और स्मेल करने के लिए. Some animals live in deserts. कुछ जानवर डेजर्ट्स में रहते हैं. डेजर्ट होते हैं मारुथील इलाके जहां पर रेत बहुत ज्यादा होती है. They are adapted to live on less water and food. वो वहां पर अपने आप को कम पानी और कम खाने के साथ भी अडेप्ट कर लेते हैं, एडजस्ट कर लेते हैं. They also need to protect themselves from the heat of the sun. उनको अपने आप को वहां सूरज की रोशनी से भी बचाने की जरूरत होती है. The camel is the best example of the animals live in desert. कैमल एक बेस्ट एग्जाम्पल है जो कि जानवर डेजर्ट्स में रहते हैं. कैमल के पैडेड फीट होते हैं. नंबर 1 देखिए, पैडेड फीट. पैडेड होते हैं गद्देदार पैर. दे हैव पैडेड फीट सो दैट दे कैन वॉक कंफर्टेबली ऑन हॉट एंड लूज सैंड. गद्देदार पैरों की वजह से वो कंफर्टेबली गर्म और बिखरी हुई सैंड के ऊपर इजीली चल सकते हैं. नंबर 2, स्टोर फैट. वो अपने अंदर फैट को स्टोर करके रखते हैं. दे स्टोर फैट इन द हम्प्स. हम्प्स देखिए, ये पिक्चर में देखिए बच्चे, कैमल की इसकी जो उभरी हुई जगह है बैक में, उसको हम हम्प कहते हैं. फैट कैन कन्वर्ट इनटू वाटर व्हेन नीडेड. फैट पानी में कन्वर्ट हो जाता है जब जरूरत पड़ती है. नेक्स्ट इज नॉस्ट्रिल्स विद फ्लैप्स. नॉस्ट्रिल्स होते हैं नाक विद फ्लैप्स. नोज के ऊपर एक ढीली लटकी हुई स्किन होती है जो कि उसके फ्लैप होते हैं. आईज विद लॉन्ग आई लैशेस. आंखें जिसके ऊपर लंबे आई लैशेस होते हैं. These flaps store the sand to enter in nose and eyes. ये जो फ्लैप है उनकी वजह से, बड़े आई लैशेज है इनकी वजह से, उनके नोज और आईज के अंदर डस्ट नहीं जाती. स्टोर वाटर. दे कैन ड्रिंक एटलीस्ट 10 buckets of water at a time. वो 10 बाल्टी पानी पी सकते हैं एक ही समय में. वो पानी को स्टोर करके रखते हैं. नेक्स्ट इज थिक स्किन. मोटी चमड़ी. दे हैव थिक स्किन टू प्रोटेक्ट देमसेल्फ फ्रॉम द हीट ऑफ द सन. मोटी चमड़ी की वजह से सूरज की रोशनी से वो उसको प्रोटेक्ट करती है. राइट. ये कैमल में ही ऐसे स्पेशल फीचर्स हैं जिसकी वजह से वो डेजर्ट में सरवाइव कर सकता है. राइट. सम टेरेस्ट्रियल एनिमल्स आल्सो लिव इन पोलर रीजन्स. कुछ टेरेस्ट्रियल एनिमल्स पोलर रीजन्स में भी रहते हैं. पोलर रीजन्स होते हैं जहां पर बहुत ही ज्यादा ठंड होती है. द पोलर रीजन्स आर वेरी कोल्ड. वो पोलर रीजन्स बहुत ठंडे होते हैं एज दीज आर कवर्ड विद स्नो ऑल द टाइम. ज्यादातर टाइम वहां पर स्नो के साथ वो रीजन्स कवर रहते हैं. तब पोलर बियर इज द बेस्ट एग्जांपल ऑफ दिस. इन एरियाज में जो बेस्ट एग्जांपल है एनिमल्स की वहां पर है पोलर बियर. दे डेवलप सम फीचर्स टू सर्वाइव इन द कोल्ड रीजन्स. उनमें कुछ स्पेशल फीचर्स डेवलप होते हैं जिनकी वजह से वो इतने ठंडे रीजन्स में सर्वाइव कर सकते हैं. वो क्या है स्पेशल फीचर्स? नंबर 1, थिक फर. दे हैव थिक लेयर ऑफ फर ऑन बॉडी. उनकी बॉडी के ऊपर मोटी फर की लेयर होती है जिसकी वजह से वो ठंडे वेदर से वो बचे रहते हैं. लेयर ऑफ फैट. दे हैव लेयर ऑफ फैट अंडर द स्किन. उनकी स्किन के अंदर एक लेयर होती है फैट की जिसकी वजह से उनकी जो बॉडी है उनमें थोड़ी गर्मी रहती है क्योंकि वो इतने ठंडे रीजन्स में रहते हैं. उस लेयर को क्या बोलते हैं? दिस इज कॉल्ड ब्लबर. उसको हम ब्लबर बोलते हैं. राइट. स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ स्मेल. दे हैव ए स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ स्मेल. पोलर बियर की जो स्मेल है वो उसकी स्ट्रॉन्ग होती है. वो किस में हेल्प करती है? उनकी जो स्ट्रॉन्ग स्मेल है उनके शिकार को पकड़ने के लिए. लार्ज पॉज. जो उसके पंजे हैं
Wide and large paws of polar bear help it to walk easily on snow. चौड़े और बड़े पंजों की वजह से वो स्नो में इजीली चल सकते हैं. वो उनके जो लार्ज पॉज है उनकी हेल्प करते हैं उन एरियाज में चलने के लिए. Penguins huddle together to keep themselves warm and they also have a layer of fat in their body. बच्चे पेंगुइन्स भी पोलर रीजन्स में पाए जाते हैं. वो अपने आप को गर्म रखने के लिए इकट्ठे इकट्ठे भिड़े भिड़े होकर रहते हैं ताकि उनकी जो बॉडी है उनको गर्मी मिलती रहे और उनकी बॉडी के अंदर भी एक लेयर होती है फैट की जिनकी वजह से उनकी जो बॉडी है वो गर्म रहती है. राइट. अडेप्टेशन इन सम अदर लैंड एनिमल्स. और कुछ लैंड एनिमल्स हैं वो अपने आप को कैसे अडेप्ट करते हैं वो देखिए. एनिमल्स लाइक स्नेक्स डोंट हैव लेग्स. स्नेक्स की लेग्स तो होती नहीं है. दे हैव स्केल्स इन देयर बॉडी टू क्रॉल. उनकी बॉडी के ऊपर स्केल्स होते हैं जिनकी वजह से वो क्रॉल करते हैं. क्रॉल मींस रेंगते हैं. एनिमल्स लाइक फ्रॉग्स, लिजर्ड्स एंड स्नेक्स आर नॉट सीन इन विंटर सीजन. सर्दियों में आपको फ्रॉग्स, लिजर्ड्स एंड स्नेक्स नहीं दिखाई देते बिकॉज वो एक विंटर स्लीप के लिए चले जाते हैं, अपने आप को हाइड कर लेते हैं और वो एक्टिव नहीं रहते. राइट. दिस इज कॉल्ड हाइबरनेशन. इसको हम हाइबरनेशन कहते हैं जब वो लॉन्ग स्लीप के लिए काफी टाइम के लिए एक्टिव नहीं रहते और अपने आप को हाइड कर लेते हैं. उसको हम हाइबरनेशन कहते हैं. ओके स्टूडेंट्स, दिस इज योर होमवर्क. रीड पेज नंबर 25 एंड 26. बेटा आज हमने पढ़ा अडेप्टेशन इन टेरेस्ट्रियल एनिमल्स. राइट. के उन एरियाज में जो जानवर पाए जाते हैं उनमें क्या ऐसे स्पेशल फीचर्स होते हैं कि वो अपने आप को उन एरियाज में अडेप्ट कर देते हैं. ठीक है. आप इस वीडियो को दोबारा देखो और इन दोनों पेजेस को अच्छे से रीड करो और समझो. राइट. थैंक यू. हैव अ नाइस डे.